मास्टर, आज तुमको मुहावरे पढ़ाऊंगा। हाथ कंगन तो आरसी क्या, इस मुहावरे का अर्थ कौन बताएगा? पप्पू, मैं बताऊंगा मास्टर जी। मास्टर, हाँ बता। पप्पू, हाथ कंगन तो आरसी क्या, इसका मतलब जो लड़कियां हाथ में कंगन पहनकर स्कूटी चलाती हैं, पुलिस उनसे आरसी नहीं मांगती। मास्टर बेहोश। भूगोल की कक्षा में गंगा पर चर्चा हो रही थी। अध्यापक, बताओ गंगा कहाँ से निकलती है और कहाँ जाकर मिलती है? गोलू, सर गंगा स्कूल आने के बहाने घर से निकलती है और मंदिर के पीछे जाकर अजय खानपुर वाले से मिलती है। टीचर, नालायक, पढ़ ले। कभी तूने अपनी कोई बुक खोल के देखी है? संजू, हाँ मैं रोज खोलता हूँ एक बुक। टीचर, कौन सी? संजू, फेसबुक। टीचर, क्लास में लड़ाई क्यों नहीं करनी चाहिए? संजू, क्योंकि पता नहीं एग्जाम में कब किसके पीछे बैठना पड़ जाए। टीचर, तुम परिंदों के बारे में सब जानते हो? संजू, हाँ। टीचर, अच्छा ये बताओ कौन सा परिंदा उड़ नहीं सकता? संजू, मरा हुआ परिंदा। टीचर बेहोश। टीचर, एक पंथ दुई काज, मुहावरे को वाक्य में प्रयोग करो। विद्यार्थी, मुंशीदास मुत्तन गए, मुत्तन लग गई पाद, पादत पादत हक दियो, एक पंथ दुई काज। प्यारे दोस्तों, आप इसी तरह हंसते और मुस्कुराते रहें और स्वस्थ रहें। जय हिंद, जय भारत।